अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको लिक्विड स्प्रे बनाना सिखा रही हूँ जो बिल्कुल आसान है। ये मैंने थोड़े से चावल डाले हैं और उसके बाद मैंने 1 चम्मच मीठा सोडा डाला है, छोटी चम्मच मैंने डाली है। और उसके बाद मैंने थोड़े से सफ़ेद सिरके के चंद कतरे डाले हैं, 1 चम्मच आप समझ लें मैंने डाल दिया है। इसको आपने 1 घंटे के लिए रख देना है। उसके बाद आपने इसको स्प्रे वाली बोतल में डाल के जिन पौधों के पत्ते पीले हो रहे हैं, गिर रहे हैं, जल रहे हैं, उनके ऊपर आपने स्प्रे करना है। ये बहुत ही मुफीद है। गर्मियों में बहुत ही कीड़े मकोड़ों का हमला होता है। सब्ज़ी और फूलों वाले पौधों के ऊपर आप इनको स्प्रे करें।